के साइड और नीचे कर। पहले रिमोट, जो पुराना रिमोट ऐड है उसमें सबसे पहले ये बेल वाली जो बटन है ये दबानी है। ये जो इस तरीके का साउंड सुनाई दिया है लास्ट में, ये साउंड सुनना चाहिए। उसके बाद दूसरा जो नया रिमोट जो ऐड करना है उसकी आर्म वाली की दबानी है। ये 2 बार इस तरीके से साउंड सुनाई देगी। ये नया रिमोट अब ऐड हो गया। इस तरीके से नया रिमोट ऐड हो जाता है।